हर साल 100 करोड़ से भी ज्यादा चिड़िया खिड़कियों से टकराकर अपनी जान गंवा देती हैं। क्या मतलब चिड़िया अंधी होती हैं? अरे ऐसा बिल्कुल नहीं है। दरअसल चिड़िया भी हमारी तरह ट्रांसपेरेंट ग्लास को देख नहीं पाती। इंसान तो फिर भी खिड़कियों के फ्रेम्स और हैंडल्स को देखकर अंदाजा लगा लेते हैं, पर चिड़ियों के पास इतना दिमाग नहीं होता। और साथ ही ब्रीडिंग सीजन में जब चिड़िया खिड़की में खुद को देखती हैं, तो उन्हें लगता है कि सामने कोई चिड़िया है और बस गुस्से में आकर वो हमला करती हैं और खिड़की से टकरा जाती हैं। साथ ही कभी कभी चिड़ियों को शीशे में दिखने वाली चीजें जैसे पेड़ पौधे या फल असली लगने लगते हैं। उन्हें लगता है कि वहाँ खाना या रहने की जगह है, इसीलिए बिना सोचे समझे वो उड़कर उसकी ओर जाने